खांसी का एक बेहतरीन इलाज। तो एक चार बादाम ले लो, एक गिलास पानी में भिगने डालना। वो पानी में 2 चमचे मोटा नमक लेना, ठीक है ना। 4 बादाम डाल देके सुबह में उठ के वो बादाम को रोस्ट कर लेना, भून लेना, भून के बारीक चबा के खाना। ये बादाम खांसी के लिए काम आता, कैंसर के लिए काम आता, और भी बहुत सारी बीमारियों के लिए काम आता इंशाअल्लाह। और क्या करो, सुबह में 1 गिलास दूध में 1 चमचा काली मिर्ची का पाउडर, काली मिर्ची को पाउडर कर लो। काली मिर्ची गले के सारे प्रॉब्लम्स के लिए काम आता, समझ में आ रहा। तो 1 चमचा काली मिर्ची पाउडर बना लेके 1 गिलास दूध में डाल के थोड़ा पका के छान के पी लेना, ठीक है। ये करो, बादाम का करो, और एक काली मिर्ची दूध का करो। और एक कंटाकारी घर के आसपास मिलता, जंगली बैगन का झाड़ है, नहीं तो आप जो है कहीं घरों के आसपास